Hello and a very good morning to all our viewers. You're watching the Morning News Show on CNN News 18. I'm Sakshi Singh Litoria here with a quick wrap of top headlines from the nation and across the globe. At the top of this segment, we are staying with the tragic news of Hathras Stampede case. The police has in fact intensified the probe in the Hathras Stampede case. The main accused, Prakash Madhukar and Bhole Baba, are still on the run, while six accused have been arrested so far in this case. Now, ADG Agra Anupam Kulshrestha have told CNN News 18 that close to 90 statements so far have been recorded and more evidence have emerged from those statements. Police, in fact, have intensified search for Baba as well as Prakash Madhukar, the main accused, in the states of Rajasthan, Haryana, as well as some parts of the eastern Uttar Pradesh as well. The police, in fact, have also added that Baba will be questioned as a part of investigation, not as an accused, but as an eyewitness. Remember, he has not been named in the FIR at the first plate as well. Now, while politics also continues over the matter, the BJP has questioned the move of Rahul Gandhi's visit to Hathras. BJP has asked leader of the opposition, why has not he visited Kalakurichi yet? Now, the Saffron Party has also accused Rahul Gandhi of visiting Hathras only for quote-unquote political tourism. Couple of reactions coming in. Take a look. Yes, they are on the way, so you will get to know about it very soon. But we are working very hard, and there are a lot of things that are in process to get to know the results. Any reason that you can say that how many people have been grounded, or what detail, just the question? So you know about the six arrests, and we can, I can also share with you that the conspiracy angle cannot be ruled out. And you've seen the number of arrests, you've seen that they are indicative of certain things. So my conspiracy angle definitely is something that we would like to go into. There are 17 people in town, yes. Six have been arrested. Yes. Any more we can say? A lot of interrogations are going on. A lot of push-tash going on. More than 20 people have been detained. You can say that a lot of it, you know, that push-tash delay. And how many people? Trying to get a lot of information about the role of each individual out of those 78. So those who are culpable will definitely be involved. इस वक्त हम लोग कानपुर के ग्रामीण आंचल में हैं, जहां नारायण साकार बाबा के आश्रम में खड़े हैं। आप देख सकते हैं इस वक्त आश्रम के बाहर का दृश्य है। यहां एक सेवादार महिला बैठी हैं, जो जो भी आता है यहां उसे बूटी प्रसाद देती हैं। क्या है बूटी प्रसाद, उसको जानने के लिए हम इनके पास खुद पहुँचते हैं, उनसे जानना चाहेंगे, इतनी ये सेवा कर रही हैं। जी नमस्कार, क्या है ये बूटी प्रसाद? ये हमारे प्रभु का बूटी प्रसाद है। ये जिस कमेटी सेवा करने आती है वो बूटी प्रसाद बना के रखती है। जो संत भक्त आते हैं पहले नमन करते हैं, फिर बूटी प्रसाद पीते हैं, फिर जो सेवा मिली वो अपनी अपनी सेवा करते हैं। क्या है इस बूटी प्रसाद में, क्या क्या मिला है इसका बताइए कैसे आप? इस बूटी प्रसाद में मिला है नमक, गुरुज, पिपड़ी, दालचीनी, लौंग। फायदा होता है बूटी प्रसाद पीने से? अब अपने अपने भाव है सर, किसी का बुखार उतर जाता है, किसी की बीमारी चली जाती है, और 12 महीने अपने अपने घरों में बनता है। शाम को वंदना प्रार्थना आरती होती है, बूटी प्रसाद प्रभु के साम रखते हैं, फिर वंदना प्रार्थना आरती करते हैं, फिर पूरा घर पीते हैं। Now, CNN News 18's Anshul Singh gets you this ground report from the house of one of the accused named Manju, who was one of the sevadars and in fact has been arrested by the police as well. Take a look at that conversation as well. Currently, CNN News 18 has gone ahead and tracked down the residence of Manju. This is the residence of Manju, and Manju was one of the person who has now been taken into custody by the Uttar Pradesh police. The basic allegation against Manju is that she was present, not only present over there, but she was one of the organizers of this entire committee. She had given out donations, and also her job was actually fixed. Her basic job was to make sure that the entire satsang is advertised amongst the people so that more and more people could come in and join into the satsang, be it through social media or going physically to people's house and making sure that they go ahead and join the satsang and make it a massive, massive success. Now, Manju has been connected with the Baba over the last 20 years out here at her residence as well. If I could just show you, this is a poster of Baba that has been stuck over here. We tried speaking to her mother as well, who was present over here, but she has denied to come out on camera. But she continues to maintain that it was not because of her daughter that so many lives have been lost. 2.5 lakh people were present over there, but the police is trying to make her a scapegoat at this point in time. Manju Devi ko arrest kiya gaya hai.
पुलिस ने मंजू यादव जी को अरेस्ट किया गया, पुलिस ने अरेस्ट किया, आपको क्या पता लगा इसके बारे में और आपको कब जानकारी मिली कि इनको पुलिस ने अरेस्ट कर लिया? सब सोए रहे यहाँ तो, हमें तो सोए रहे जी, बच्चा मैं जरा सोए रहा हूँ जी, मंजू देवी जरा सोए रहा हूँ, जब ले चल रहे हैं यहाँ तब मालूम पड़िए हमें, हमने पूछी मेरे लाख क्या बात है के बाबा जी को सत्संग हो रो है, हम रह गए हम कछु कितु को न जाए पाए लला रोए रहो सो नहीं ठाड़े तो तुम मतलब बहू घुमा के बैठा ले। अच्छा, आपकी जो बहू है वो कितने दिनों से सत्संग में जाती थी, कब से बाबा को जाती थी? करी ने का दिन तो चार छह पूत गई वैसे ना गई, चार छह महीने से ही जाती थी। कौन उनको कौन लेके गया बाबा के पास सबसे पहले, कौन लेके गया था उनको? अब हमें अब जे जे भैया को ले आएगा वो दिन हमारे को ले आएगा को ना का कह दे यो अभी के चलो तो चली गई है, हमें तो मन तो बाद में डांटती हम दो पुराने ने सुनो कह रहे कि आज चले जान दो फिर हम कबू ना जाएंगे, बस बाई दिना की बिन्नी माफी मांगी हम पे आज चले जान दो फिर कबू ना जाएंगे। इन्हों लोग कहता है का माँ ढोंगी बाबा तो जाओ बे मतलब में मतलब नहीं कहते कन्हैया की पूजा करो, तो अभी आ गई बापे का कन्हैया पूजा करेंगे आज चले जान दो हमें। अच्छा, सो बस मैंने आज चली जाओ तुम आत फिर ना जान देंगे तुम्हें। अब भी नहीं तो पूरा लग गए कि समय लोग पकड़ ले गए जेल में कर देंगे, अब समय लोग मेरे बच्चे लोग तो फजिए थे एक जेल लिए एक जला है एक जला है छोटा जे तो रही ना रहो कैसे ये तीनों बच्चे मतलब तीनों बच्चे जागता रो रो के सवरा से रोवत है वो। आपको कब पता लगा इस बारे में, कुछ किसी तरह की मदद मिली है आपको अभी तक? नहीं सर, कोई मदद नहीं मिली मुझे। 3:30 बजे मेरे पास फोन गया कि बेटा तुम्हारा भतीजा चला गया। आपका भतीजा था 6 साल का? अभी 6 साल का पूरा नहीं हुआ था, 5 साल का जटीम पर गया था। ये बाबा के सत्संग में जाते रहते थे आप मंजू देवी जी? हाँ, जब भी समय मिलता था जाते थे। 5 बजे तो भैया भाभी को ले गए थे, बच्चे को ले गए थे, वो भी बहुत छोटा भी सकता मगर भजन सुनता रहता था उनके। सरकार से कोई आया है आपसे मिलने, किस तरह की मदद करने की बात कही है, किसको जिम्मेवार मानती है इतनी बड़ी दुर्घटना हो जाती है? सबसे ज्यादा प्रशासन का हुआ था, दूसरे अब प्रशासन नहीं था, अगर प्रशासन होता तो ऐसा नहीं होता। अगर बाबा अपने लिए इतनी सुविधा कर सकते हैं, वह जनता की पता है कि इतनी जनता आएगी मेरी भीड़ भाड़ होती है, तो उन्हें प्रशासन लगाना चाहिए, तो बहुत ढील थी। फिर मेडिकल में भी कोई सुविधा नहीं थी, अगर मेरी भाभी की दवा गोली होती तो भाभी बच जाती थी। आपको कितने बजे आपको पता लगा कि वहाँ पे ये घटना हुई है और कहाँ पर बुलाया गया था आपको प्रशासन की तरफ से शिनाख्त के लिए? मुझे हॉस्पिटल ही पहुंची थी मैं यहाँ से डायरेक्ट हाथरस। हाथरस वहीं पर आपका भतीजा और भाभी? मेरा भतीजा वहीं मिला था। माता थी आपकी? मेरी भाभी थी। भाभी थी, 4 बेटियों के बाद हुआ था बेटा। अभी राहुल गांधी जी भी आए थे, उन्होंने क्या बात की, किसी तरह का आपको भरोसा आश्वासन दिलाया? हाँ, वो यही कह रहे थे कि सरकार के द्वारा पूरी मदद की जाएगी आप लोगों। सरकार ने कुछ कंपनसेशन भी अनाउंस किया है, उसके बारे में आपको पता है, उसके बारे में आप? हाँ, ये बता रहे हैं जो मृत्यु हुई है उसके लिए 2 लाख रुपए, क्या होगा पैसे का क्या होगा, मेरा बेटा चला गया। देखिए, राहुल गांधी जब से नेता प्रतिपक्ष बने हैं तब से वो निरंतर भय और भ्रम की राजनीति कर रहे हैं। मात्र कल ही हम लोगों ने देखा कि उन्होंने अग्निवीर के मुद्दे के ऊपर किस प्रकार से झूठ बोला था, वो बात साफ हुई। आज हाथरस की इस हृदय विदारक घटना पे, इस हादसे पर, इस दुर्घटना पर जो राजनीति उन्होंने करने का प्रयास कर रहे हैं वो दुखद राजनीति है। वो 100% राजनीति करने गए थे और दुख की बात यह है कि राजनीति बहुत सेलेक्टिव करने गए हैं। राहुल गांधी वहीं के चुने हुए सांसद हैं, फर्ज बनती है, जिम्मेदारी है, अपने आप पे हम सौंपे हैं कि जाके उन परिवारों, पीड़ित परिवारों से मिले, डिमांड करें, पूछना चाहिए। तो प्रधानमंत्री क्यों नहीं गए? सवाल ये है, प्रधानमंत्री जी भी यूपी से ही चुना हुआ सांसद है, विदेश जाने के लिए आपके पास समय है, तो स्वदेश में अपने लोगों से जाके मुलाकात कीजिए। तो ये बाबा साहब ये कहाँ घूम रहे हैं, ये कहाँ से फारिग हो गए और कहाँ खुले हम घूम रहे हैं।